ताजपुर राज्य के राजा राज सिंह बहुत ही दयालु और प्रजा के चहेते थे। उनके कोई संतान नहीं थे। इसी गम में राजा और रानी दोनों परेशान रहते थे। उन दोनों ने इसे भगवान की मर्जी मानकर स्वीकार भी कर लिया था। राज्य की जनता भी राजा के गम से दुखी थी। राजा तो शिकार करके या जनता की सेवा करके अपना समय गुजार लेते थे और इससे उनका मन लगा रहता था, लेकिन रानी तो पूरे दिन खाली रहने के कारण, सिर्फ अपनी संतान न होने के कारण दुखी रहती थी। राजा को शिकार का बहुत शौक था। एक दिन वो शिकार करने जंगल की तरफ चले गए। उसके सिपाही भी उसके साथ थे। जंगल में राजा के सिपाही पीछे छूट गए और वो आगे निकल गए। वो आगे पहुंचा तभी उसने किसी बच्चे की रोने की आवाज़ सुनी। तो वो आवाज़ के पास पहुंचा तो देखा कि दो डाकू एक छोटे बच्चे को तलवार से काटने वाले थे। राजा राज सिंह ने उन्हें ललकारा और अपनी वीरता से उन्हें मार दिया। राजा ने बच्चे को देखा तो वो एक सुंदर कन्या थी। राजा ने उसे गोद में उठाया। उसको लेकर वो अपने राज्य की तरफ वापस चले गए। अब उसके सैनिक भी उसके साथ थे। महल में पहुंचकर राजा ने कन्या को अपनी रानी को दिया। उन्हें सारी बात बताई। रानी ने उसे भगवान का उपहार बताया, जिससे उनकी खाली झोली भर गई थी। रानी ने कन्या का नाम भगवती रखा। समय बीतता गया। राजा ने भगवान को राजकुमारों की तरह रखा। उसे कभी भी यह एहसास नहीं होने दिया कि वो लड़की है। समय के साथ भगवती शिक्षा में ही नहीं बल्कि अस्त्र शस्त्र चलाने में भी निपुण हो गई थी और राजा कन्या को अब भगवती जवान हो गई थी और राजा राज सिंह के साथ राजपाट चलाने में उनकी पूरी मदद कर रही थी। वह भी राजा राज सिंह की तरह राज्य की प्रजा की चहेती थी। वह प्रजा के हर दुख को अपना दुख और उनकी खुशी को अपनी खुशी समझती थी। राज्य में चारों तरफ खुशहाली थी, लेकिन ये खुशहाली ज़्यादा दिन नहीं चली। उस समय तक ताजपुर राज्य में आरा नाम का डाकू का आतंक छा गया था। वह डाकू बहुत चालाक था। हमेशा वह लूट और कत्ल का अंजाम देता और गायब हो जाता था। आज तक उसकी असली शक्ल न किसी ने नहीं देखी थी। वह वेश बदलने में माहिर था। इसी कारण वो किसी वेश में आएगा किसी को पता नहीं चलता था। राज्य की सेना और यहाँ तक कि सेनापति और राजा भी उसको पकड़ नहीं पाए। इसी फिक्र में राज दरबार में सभी बैठे थे। इसी समय भगवती बोली, पिता महाराज, यदि आप आज्ञा दे तो मैं इस आरा डाकू को पकड़ने में कोशिश